इतनी गंदी टाटा सफारी क्या सिर्फ कार वाश से बदल सकती है? आज की शुरुआत होती है एक ब्लैक टाटा सफारी से, जिस पर डस्ट, मड और रोड ग्रिम दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहले व्हीकल को वाटर रिंस दिया गया ताकि लूज डस्ट निकल सके। उसके बाद शैम्पू लेयर को प्रेशर वॉश के साथ केयरफुली रिमूव किया गया, जिससे सरफेस अगले स्टेज के लिए तैयार हो सके। लेकिन अभी असली रिजल्ट बाकी है। फाइनल ट्रांसफॉर्मेशन अगले एपिसोड में रिवील होगा। क्या ये सफारी फिर से शोरूम लाइक लुक हासिल कर पाएगी? स्टे कनेक्टेड विथ दिव्य कार वॉश इंदौर।